टिक टिक का जो साउंड आता है इंजन से, वो वाला साउंड आ रहा था इसमें। तो मैंने दोबारा कंप्लेंट किया और मैं थोड़ी चेक करके देखते हैं कि इसमें नॉइस आ रही कि नहीं आ रही। तो इसके जो टैपेट होते हैं बाइक के यहाँ पे होते हैं, यहाँ पे इस साइड पे, यहाँ पे ये वाला खुलता है, यहाँ से ये पेंच खुलते हैं और ये नट्स खुलते हैं। इसके बाद वो सेट किए जाते हैं। नमस्कार, जय हिंद। मैं देहरादून से ऊपर आ चुका हूँ। इसका मैंने राइड कर लिया देहरादून। आप देख सकते हो सामने पीछे मेरे मसूरी है। तो गाइस, मैं गया था आज रॉयल इनफील्ड के शोरूम में, क्योंकि मैंने सेकंड सर्विस करवाई थी अपनी बाइक की। और सेकंड सर्विस में उन्होंने किसी ऐसे बंदे से सर्विस करवाई जिसको कि नॉलेज नहीं था। उसने सिर्फ सेकंड सर्विस में ऑयल फिलअप किया और वॉशिंग की और फिल्टर चेंज किया। उसके अलावा इसमें थोड़ी एक नॉइस आ रही थी इंजन से क्या, तो अभी वो नॉइस अभी तो फ़िलहाल के लिए ख़त्म हो गई। अब आगे का पता नहीं आगे क्या सीन है। तो पानी का डंपर किधर जा रहा है यार। बहुत है यार सड़कों में, थोड़ी ध्यान से चलाना पड़ता है और गाड़ी कभी भी आ जाती इधर उधर। तो अभी तो काफ़ी स्मूथ चल रही बाइक। कोई टिक टिक का कोई साउंड नहीं आ रहा है। एक टिक टिक और किट किट का एक साउंड आता था बाइक में, वो अभी नहीं आ रहा। अभी काफ़ी स्मूथ चल रही बाइक। अभी देखते हैं कि मतलब पहाड़ों में ऊपर मसूरी जाके पता चलेगा कितना मज़ा आया कि नहीं आया। लेकिन इसके जो टैपेट होते हैं उन्होंने एडजस्ट किए ये, तो अभी तो कोई साउंड नहीं आ रहा बाइक में। अभी मैंने चौथे गियर में भी चला के देख लिया लेकिन कोई साउंड नहीं आ रहा। फर्स्ट में भी चला के देख लिया, सेकंड में भी चला के देख लिया, लेकिन मुझे अभी तक कोई ऐसा टिक टिक का ये किट किट का कोई साउंड नहीं आया। चलो इनको ओवरटेक मारते हैं थोड़ी जरा। देहरादून के खूबसूरत पहाड़। तो अभी मेरा मूड थोड़ी फ्रेश हो चुका है, क्योंकि बाइक अभी अच्छी चल रही, स्मूथ चल रही, बढ़िया चल रही एकदम। तो मूड एकदम फ्रेश हो रखा है। तो अभी मसूरी के लिए निकल रहा हूँ मैं यहाँ से, देहरादून से। मतलब देहरादून से तो काफ़ी ऊपर आ चुका हूँ मैं मार्केट से। ये सेंसर धारा वाली रोड है, यहाँ से सेंसर धारा को जाते हैं। और ये वाली रोड आपकी डायरेक्ट अभी वहाँ पे जो नीचे देहरादून से जो रोड दूसरी आ रही है राजपुर रोड होके, उस वाली रोड पे टच हो जाएगी। तो यहाँ पे क्या है, मैं इस रोड से इसलिए आया हूँ क्योंकि ट्रैफिक नहीं है अभी इस रोड पे, तो काफ़ी मज़ा आ रहा है अभी। अगर आप लोगों को भी विदाउट ट्रैफिक चलना है देहरादून से, तो किशनपुर चुंगी में जो गोल चक्कर है राजपुर रोड पे, उस वाले गोल चक्कर से इस सेंसर धारा वाली रोड की साइड आना आपने। थोड़ी सी मुझे लगता है लंबा पड़ता है वहाँ से, लेकिन पीसफुल राइड होती है। आप आराम से चल सकते हैं एकदम ठंडी ठंडी हवा के साथ। एकदम खतरनाक राजपुर का जंगल है यहाँ पे। आजकल गर्मी काफ़ी हो गई तो लोग एक ट्रक लगा हुआ है आगे ना, ध्यान नहीं दे रहा आगे।
अभी जब मैंने इसकी सर्विस करवाई, इसको सर्विस सेंटर ले गया, मैं इसकी कंप्लेंट डाला था कि इसमें जो टिक टिक किट किट का साउंड आ रहा, ये किस कारण आ रहा। तो घबराने की कोई बात नहीं। अगर आपके पास भी रॉयल इनफील्ड क्लासिक 350 है तो आप लोग सर्विस सेंटर में जाके चेक करवा सकते हैं इसको। था मुझे लगा कि ये किस चीज़ का साउंड हो सकता है। मुझे लगा पहले कि ये हो सके कि चाबी का साउंड है, बट ये चाबी का साउंड नहीं था, ये इंजन के जो टैपेट होते हैं उनका साउंड था। अभी उन्होंने इसको एकदम फिक्स कर लिया, नॉइज़ का साउंड नहीं आ रहा अभी तो अच्छा चल रहा। अभी देखते हैं फिर आगे क्या प्रॉब्लम आती है। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। थैंक यू वेरी मच। जय हिंद।